डॉक्टर साहब इनका खांसी तो पता नहीं। अरे वहाँ कहाँ चले गए भाई? नीचे उतरो, नीचे उतरो। अरे यार पप्पा तू का करत हो? कम से कम दवाइया तो सही से करावे दियो आगे वो। अरे वहाँ का अरे यार हमरे पिछड़ा कहां से आई? अरे तू यहीं आओ, यहीं आओ। कसिया नहीं से कोई पाई का। अरे तो कम से कम है तो शांत रहा करो। आया है यार यार। अरे अंदर आ दूसरे। कौन सा खांसी है भाई? इनका खुद नहीं खांसी है। इधर आओ बाहर निकलो। उधर से निकलो। अरे का बताई बप्पा यार। आओ आओ आओ। क्या बताई यार, ये तबाह कर देते हैं यार। बैठो बैठो, खांसी हो ना, खांसी हो ना, एकदम से चुपान रहा। अरे यार, इनका खांसी देख के लग रहा है, ऐसा लग रहा है मुंह से फेफड़ा बाहर आ जाएगा। एक काम करो, इनको प्राइवेट वार्ड में लेके चलो, वहाँ पूरा चेकअप करेंगे। ठीक है डॉक्टर साहब। अरे पापा उतरो यार। ओहो, अरे ऊपर आ, कहाँ चढ़ गए हो यार? जैसे बहुरान हो तू। खसिया हुए गे। खसिया नहीं, चलो ऊपर चलो, ऊपर चलो, चलो ऊपर। चलो पापा चलो। यहाँ लेटाओ, यहाँ। जा अंदर आओ, घुसरो। हाँ लेट जाओ, लेट जाओ, लेट जाओ बड़ी। हाँ हाँ पकड़े। अरे यार तुम इधर आ। अरे यार, अरे मेरा मरीज है भाई, तुम क्या कर रहे हो यार? उनका पीछे का पड़ा हो। अरे यार ये कहाँ से आई गई खसिया यार? हमरे आवत है। अरे भाई मेरी पेशेंट है भाई, क्यों नहीं समझ रहे हैं यार? माफ कर दी। बैठो बैठो तो बताइए। आपको बैठो, आपको बैठो। एकदम से तू यार का पौरान में एकदम से। अस्पताल में खुदा की खांसी बना लीजिए, एकदम दिमाग खराब कर रखा। ये आफत है पूरा यार, ये पूरा आफत का पुड़िया है। डॉक्टर साहब बाहर निकालो। हम अरे माफ कर के बहनी माफ। बाहर निकालो। लेटो लेटो। लेटो यार तुम यार। ये यार, डॉक्टर साहब पकड़ को कि ना पकड़ को, एकदम पागल। अरे हम डॉक्टर हैं भाई, हम डॉक्टर हैं, मत परेशान करो। खसिया परेशान की है। अरे तो तुम डॉक्टर बन जाओगे। अरे यार कौन है? कहां लिया? छोड़ो छोड़ो छोड़ो। कहां गए बप्पा? अरे यार उसको भी लेके गायब हो गया भाई, मेरी मरीज है यार। नीचे चलो, नीचे चलो डॉक्टर। कहां है? अरे वो कार पे है यार। पप्पा तू का बहुरान यार ने ले ले भाग उड़ा था। आपको मेरा हॉस्पिटल बर्बाद। अरे यार भाग पप्पा। अरे यार वहां है, कहां कर? अरे यार बप्पा उतारो यार, तू इन्हें लेके कहां कहां भाग जा।